ये लड़का मोबाइल चला रहा था, तभी अचानक फोन की घंटी जोर से बज गई। जब तक वो उसे बंद करके छुपाता तब तक सब फोन की आवाज सुन चुके थे। तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आया। वो पीछे सो रहे अपनी दोस्त की तरफ देखकर हंसने लगता है, जिससे कि सबको ऐसा लगे कि वो सोए हुए लड़के का फोन बजा था। बेटा उठ जाओ, नाटक करने की जरूरत नहीं है। अरे क्या हुआ सर? अभी किसका फोन बजा था? अरे सर क्या बात कर रहे हो, मेरे तो पूरे खानदान में ही फोन नहीं है। अरे जल्दी से अपना फोन दे वरना। अरे हाँ भाई दे देना अपना फोन, तू ही तो अभी फोन चला रहा था, सबने देखा है। ऐसा दोस्त भगवान दुश्मनों को भी ना दे। वैसे आप वीडियो लाइक करके कमेंट में अपने प्यारे दोस्त का नाम जरूर बताना।